दुनिया का सबसे बड़ा क्रूज ओएसिस ऑफ द सीज पहली बार ब्रिटेन पहुंचा। वहां सैकड़ों की संख्या में लोगों ने इसका स्वागत किया। 2,25,282 टन वजन वाले इस रॉयल कैरिबियन लाइनर में 16 पैसेंजर डेक्स हैं। फिनलैंड के तुर्कू में इस जहाज का निर्माण हुआ। इसमें 3 साल लगे और इसकी लागत करीब 7,889 करोड़ रुपए आई। ये जहाज 1,187 फीट लंबा और 208 फीट चौड़ा है और रॉयल कैरिबियन के इस लाइनर में 6,296 यात्रियों के साथ ही 2,000 से अधिक क्रू मेंबर्स के भी रहने की क्षमता है। 2009 में लॉन्च हुआ यह लाइनर बुधवार को लंदन पहुंचा, जहां लोगों ने इसका भव्य स्वागत किया। जहाज में स्विमिंग पूल, पार्क और एयर गार्डन समेत तमाम सुविधाएं मौजूद हैं। इस जहाज में रोजाना 23,50,000 लीटर पानी की खपत होती है और यहाँ 24 घंटे खाने की सुविधा उपलब्ध है। इस शिप में रिटेल के लिए 10,000 स्क्वायर मीटर की जगह दी गई है। वहीं शिप में 37 बार और 20 रेस्टोरेंट्स हैं। साज सज्जा के लिए जहाज में 12,000 पाम के पेड़ लगे हैं। वहीं शिप के 2700 कैबिन्स को रोशनी से जगमगाने के लिए 3,300 मील लंबी इलेक्ट्रिक केबल बिछाई गई है। इस जहाज का निर्माण फ्रेंच कंपनी STX ने 2009 में किया था। कहा जाता है कि जहाज को बनाने में 1.4 अरब डॉलर का खर्च आया था। मुख्य तौर पर अटलांटिक महासागर में पर्यटन के लिए इस जहाज को वजूद में लाया गया। जहाज की विशेषताओं पर गौर करें तो ये बेहद तेज गति से यात्रा करने में सक्षम है। इस पोत की गति 22.6 समुद्री मील दर्ज की गई है। इसमें 5,500 के आसपास यात्री एक बार में सफर कर सकते हैं और इन यात्रियों की सेवा के लिए जहाज में 2,394 क्रू मेंबर मौजूद रहते हैं, वह भी 24 घंटे। जहाज में मनोरंजन के लिए आइस स्केटिंग, बास्केटबॉल कोर्ट, पूल प्ले, डिस्को, कैसीनो, 3D मूवी थिएटर मौजूद है। वहीं खाने पीने के शौकीनों के लिए इसमें लग्जरी रेस्टोरेंट्स भी उपलब्ध हैं, जिनकी संख्या 20 है। यही नहीं, जहाज में एक फिटनेस सेंटर भी बनाया गया है ताकि लोग पानी के भीतर भी अपनी सेहत का ध्यान रख सकें। जहाज में संगीत का लुत्फ लेने के लिए भी संसाधन है। वहीं इसमें सेंट्रल पार्क भी बनाया गया है ताकि लोग प्रकृति के आनंद से भी न चूकें। यकीनन इसमें यात्रा करना बेहद दिलचस्प है। तो देखा आपने बीच समंदर में कैसे ये जहाज आपका मनोरंजन कर सकते हैं। समुद्री जहाज तो महज बस एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए हुआ करते थे, मगर आज ये किसी होटल के जैसे हो गए हैं। शिप ऑफ ओएसिस जहाज बहुत ही अद्भुत है। इसे देखकर कोई भी इसमें एक यात्रा, एक टूर पर जाना जरूर पसंद करेगा।